हेलो बच्चों, रेडी फॉर टुडेज फनी एनिमल साउंड्स। चलो चालू करते हैं। सबसे पहले आती है काऊ आंटी। काऊ आंटी बोलती है मूँ। अगला है कैट बिल्ली रानी। बिल्ली म्याओ म्याओ। अब एंट्री होती है डॉग भाई की। बौ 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 बौ। और लास्ट आता है टाइगर राजा। टाइगर बोलता है ग्रर, पर आज क्यूट मूड में ग्रर ग्रर, छोटा वाला ग्रर। वाह बच्चों, आज सब एनिमल्स में फनी साउंड्स किए। अगले शॉट में फिर मिलते हैं। बाय बाय।